आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहेंगे कि आप आए हैं तो कुछ थोड़ा सा हमें गाना सुना दें। एक प्यार का नगमा है, मौजों की रवानी है, जिंदगी कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है। क्या बात है यार, वाह, फैंटास्टिक। रानू मंडल जी नमस्ते। जी नमस्ते। बहुत ही सुरीला गाती हैं आप। और मुझे ऑलवेज सलमान भाई के डैडी ने कहा है कि अगर कोई टैलेंट दिखे तो दिल में से अगर आवाज आए तो उसे डेफिनेटली आगे लेके जाना चाहिए। मैं रिक्वेस्ट करता हूं, आप मेरे लिए प्लीज एक गाना गाइए फिल्म में। अब आपकी